इमाम दीन, इतने दिनों बाद आए हैं आप, कहाँ थे? खैरियत थी? असल में डॉक्टर साहब आज मैं बगैर टिकट के आया हूँ। बगैर टिकट के? हाँ जी, लारी आ रही थी गांव से अच्छा। और जो आने वाले लोग थे उनका एक मरीज है। अच्छा। मरीज जो है वो घोगा जो है ना जी, उसका ताया लगता है। गोगा कौन? वो गांव में लटका है, अच्छा। तो उसका ताया है, तो वो सारी सारी रात छत की तरफ देखता रहता है। कभी हंसने लगता है, कभी रोने लगता है, अजीब कैफियत में रहता है। और सबसे बड़ा जो एटम वो करता है कि ऊंची ऊंची आवाज में सारी सारी रात लगातार खांसता रहता है। घर वाले सारे परेशान हुए बैठे हैं। वो ये प्रोग्राम रात को ही बना बैठे थे कि सुबह मरीज ये खांसी को शहर लाहौर लेकर जाना है। मरीज खांसी? हाँ जी, अच्छा। हाँ जी, जैसे मरीज इश्क होता है। अच्छा। क्योंकि अब देखने में ये आया है जी कि कोई भी बीमारी हो, चाहे वो किसी छोटे शहर में हो या किसी देहात में हो, आखिर आवाज यही आती है कि इन्हों लाहौर लाई जाओ। अच्छा। तो वो जब मैंने लाहौर का नाम सुना तो मेरे भी कान खड़े हुए। मैंने उनको कहा कि भाई अगर तुमने सुबह जाना है तो मुझे भी साथ लेते जाना। वो समझे कि मैं उनके साथ तोड़ जाऊंगा, मगर जब मैं ठोकर पे पहुंचा नहीं, अच्छा। तो मैंने कहा यहाँ ब्रेक मार ले, मैं उतर जाऊं। अच्छा। वो कहेंगे आपने हमारे साथ नहीं जाना। मैंने कहा नहीं, मैंने नहीं जाना। कहेंगे क्यों? मैंने कहा देखो, तुम जिस बाबे के पास जो दम चाड़ा करता है, खांसी का इलाज कराने जा रहे हो, तो मैं ऐसे लोगों की करामात जो है ना उसको नहीं मानता। अच्छा। तो मैं यहाँ से सीधा डॉक्टर साहब के पास जाऊंगा, उनसे अपने तौर पर ये जो अलामात हैं मरीज की वो बताऊंगा। जो अगर आपका दिल माने तो फिर किसी दिन का प्रोग्राम रख लेना, मैं डॉक्टर साहब के पास ले जाऊंगा। अच्छा, वाह। तो ये स्टोरी है आज की। इमाम दीन, मैंने आपसे ये पूछा था कि इतने दिन कहाँ रहे आप? इतने दिन मैं गांव में ही रहा, फिर वहां पर शादियों की भरमार हो गई थी। अच्छा। तो नई नई ताज़ी ताज़ी शादियों का काम चला है ना जी, शुरू हुआ है। तो फिर शादियों में मसरूफ़ रहे। हर एक की तरफ से मुझे स्नेह आ जाता है। स्नेह मुझे शादी में शमूलियत का आए ना आए, मेरी ड्यूटी ये लग जाती है कि तुम जाके सबको स्नेह देकर आओ। अच्छा। ये भी मेरी और फिर आपकी ड्यूटी लगती है देख के ऊपर के सबको सालन जो है उस पे तो मैंने बैठना होता है। अच्छा। तो वो मेरी बुकिंग जो है ना जी, वो साल पहले की हुई भी होती। अच्छा। तो खैर वो फिर मैं शादियों में मसरूफ रहा। फिर काफ़ी लोगों से मुलाकात नहीं हुई थी। ये जो कोरोना है जो गुजर गया है, कुछ गुजर रहा है, तो मैं तो यही दुआ करता हूँ कि जो कोरोना है ना, या उसका जो कोई छोटा भाई और आया है, ये दोनों तो गुजर ही जाएं तो अच्छा। इमाम दीन, अब गुजर जाएंगे इंशाल्लाह ताला। अब जी, अल्लाह ने बड़ा करम कर दिया है। जी। और फिर इंसान का दिफाई निज़ाम इतना मजबूत हो जाता है जब भी अच्छा। कोई वायरस जिस्म में दाखिल होता है अच्छा। कि वो फिर इन वायरसेस को निकाल के फेंक देता है। अच्छा। जी। अच्छा अच्छा अच्छा। तो आपने जो सवाल किया था कि जो आपके गांव में गोगा है और उसके रिश्तेदार को खांसी है, हाँ, इमाम दीन एक बात जहन में रखें, खांसी बीमारी नहीं है। तो क्या है ये फिर? खांसी मुख्तलिफ बीमारियों की अलामत है। अच्छा अच्छा, यानी पहले खांसी आती है, जी। फिर उसके बाद जो दीगर बीमारियां हैं वो लाइन बना के पीछे खड़ी होती हैं। पहले खांसी आती है और उनको इशारा करती है कम ऑन, वो भी भजी भजी आ जाती है और बंदे को काबू कर लेती। मैंने आपसे ये कहा, खांसी बीमारी नहीं है, वो जी अलामात है, तो वो जो अलामत है। तो अलामत भी किसी बीमारी की है ना जी। बिल्कुल। तो यही मैं अर्ज कर रहा। अब जो खांसी अलामत है ना, हाँ जी, हाँ जी। ये हो सकता है कि नज़ला ज़ुकाम जिस तरह
होता है उसमें खांसी होती है, आमतौर पे। ठीक है ना। अच्छा, अब ये खांसी किसी बड़ी बीमारी का पेशखैमा भी हो सकती है। तो सरकार, यही तो मैं अर्ज कर रहा था कि खांसी उनको इशारा करती है कम ऑन। हाँ जी, तो वो फिर आ जाती। अच्छा, अब खांसी फेफड़ों की वजह से होती है, खांसी दिल की वजह से भी हो सकती है, खांसी हमारे चेहरे में जो खलाएं मौजूद हैं, अच्छा जिन्हें हम कहते हैं साइनसेस, अच्छा। अगर उनमें इन्फेक्शन हो जाए उसकी वजह से भी खांसी हो सकती है। ओहो। खांसी फेफड़ों की नालियों की सोजिश की वजह से हो सकती है, अच्छा। खांसी दमे की वजह से हो सकती है, खांसी टीबी की वजह से हो सकती है। ना तो ये तो फिर को खांसी ना हुई, ये तो अमृत तारा हो गया या चूं चूं का मुरब्बा हो गया। अमृत धारा का मतलब क्या होता है कि हाँ जी। मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज, हाँ जी हाँ जी हाँ यही जी, होता है हर ना? बीमारी का इलाज। जिससे इलाज हो सके। जी जी जी। लेकिन खांसी मुख्तलिफ बीमारियों की अलामत है। मैंने आपसे कहा ना, भी आपने फरमाया। फेफड़ों की बीमारी की, हाँ जी दिल की बीमारी की, हाँ जी। कोई पुराना इन्फेक्शन है उसकी भी अलामत हो सकती है। अच्छा। किसी को टीबी है, किसी को सार्कोइडोसिस हो गया, ये कौन है? ये भी एक बीमारी होती है। अच्छा, बीमारियों ने मुश्किल मुश्किल नाम रखे हुए हैं कि वो हो जाए तो बंदा बयान ना कर सके कि कौन सी बीमारी हुई। ये सार्कोइडोसिस एक बीमारी होती है, इसमें दूध बड़े हो जाते हैं। अच्छा जी, अच्छा। ठीक है, ये तो आपने कभी सुना ही नहीं होगा नाम। नहीं, ये नाम तो सुनता रहता हूँ, याद नहीं होते मुझे। सार्कोइडोसिस आपने सुना है? जी, याद नहीं हुआ तो इसमें मेरा कोई कसूर है? मैं आपको अगले किसी प्रोग्राम में हाँ जी। सार्कोइडोसिस के मुतालिक बताऊंगा। अच्छा अच्छा। जैसे टीबी होती है ना, जी तपेदिक, जी। इसी तरह सार्कोइडोसिस एक बीमारी होती है। ठीक है जी। सार्कोइडोसिस। सार्कोइडोसिस, सार्कोइडोसिस। सार्कोइडोसिस, सार्कोइडोसिस। यस। अच्छा जी। ठीक है, तो इसके बारे में मैं कभी आपको बताऊंगा कि ये बीमारी क्या होती है। ठीक है जी, ठीक है। इमामुद्दीन, ये बताएं, जिन साहब के साथ आप आए हैं उनको खाली खांसी थी या उनका सांस भी चढ़ता था? नहीं जी, सांस भी फूला हुआ था, आंखें भी यूं करके हुई हुई थी उनकी। अजीबो गरीब मामलात थे वो साइकोसिस भी होगा ना उनको, एक दिमागी कैफियत होती है अगर खांसी बहुत ज़्यादा हो और जिस्म के अंदर ऑक्सीजन की कमी होने लगे, जब दिमाग को प्रॉपर ऑक्सीजन ना जाए तो फिर ऐसी कैफियत भी हो सकती है। हुलिया टाइट हो जाता है फिर बंदे का। क्या हो जाता है? हुलिया टाइट हो जाता है। अच्छा, हुलिया टाइट हो जाता है। जी। हम बात ये कर रहे हैं कि अगर खांसी है, हमें ये मालूम करना पड़ेगा कि पहले खांसी होती है या सांस खराब होता है। अच्छा, ये भी फिर मालूम करना पड़ेगा कि खांसी सफ़ेद वाली है कि काली खांसी है। नहीं, ऐसे ये काली खांसी भी तो होती है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। डॉक्टर साहब, मेरा मजाक उड़ा देते हैं। नहीं, मजाक नहीं उड़ाता आपका मैं। हाँ। मैं आपकी इल्म की दाद देता हूँ आपको। नहीं, मैंने कई दफ़ा, मतलब हमारे गांव में एक लड़का होता था मेरा, हम जमातिया। अच्छा। तो उसका नाम था जीला काली खंग। अच्छा, तो वो मुझे याद आ गया, काली खांसी उसको ही कहते थे। काली खांसी होती है वोपिंग कॉफ ना। ये कौन सी कफ? ये इसको इंग्लिश में कहते हैं वोपिंग कॉफ। डॉक्टर साहब, आपको किसने कह दिया है कि मैं फरंगियों की औलाद हूँ? आप फरंगी की औलाद नहीं हैं, लेकिन कल को अगर आप कहीं चाहें, कहाँ चला जाऊंगा मैं? भाई आपका मिलना जुलना बड़े लोगों में होता है। अच्छा। अगर वहाँ पे आप जाएं हाँ जी। और कोई कहे कि वोपिंग कॉफ, तो कम से कम ये तो आपका मालूम हो कि काली खांसी को वोपिंग कॉफ कहते हैं। अच्छा, तो ये तो फिर उसी सूरत में हो सकता कि मलका विक्टोरिया अब जो शादी करे तो वो मुझको भी दावतनामा भेजे, तो मैं फिर जाके वहाँ काली खांसी की बात करूं। काली खांसी की बात करें तो मैं जो आपसे बात कर रहा था कि ये मालूम करना है कि सांस खराब होता है पहले या खांसी पहले होती है। अच्छा, सांस पहले खराब होता है और खांसी बाद में होती जी। है। एक पोजीशन तो ये है। ये होगी। अगर दूसरी पोजीशन ये है कि पहले सांस खराब होता है और खांसी बाद में होती है। फिर वही बात आपने कह दी। अच्छा, दूसरी पोजीशन ये है कि पहले खांसी होती है और सांस बाद में खराब। शाबाश,
वेरी गुड। अब तो मेरे 10 में से 9.5 नंबर हो गए ना। नंबर हो गए। अब अगर सांस पहले खराब होता है, जी। सांस बहुत खराब हो रहा है, हाँ जी, हाँ और फिर खांसी आ रही है, हाँ। तो ज्यादा इम्कान है कि ये दिल की वजह से है। हाँ। जी। खांसी का दिल से क्या ताल्लुक है जी? इमाम दीन सब बातें भूल गए। अच्छा आपको मैंने क्या बात बताई थी कि हार्ट फेलियर की अलामत क्या होती है? डॉक्टर साहब, आपने बहुत सी ऐसी बातें हार्ट फेलियर की बताई हुई हैं जी कि सीने में दर्द होता है, जी सांस लेने में दुश्वारी होती है, जी। और उसके बाद सांस फूलना शुरू हो जाता है। शाबाश। तो बस ये इसी किस्म की अलामतें आपने तो बताई हैं। अगर सांस पहले फूलता है, फिर खांसी आती है, जो हार्ट फेलियर के मरीज होते हैं ना इमाम दीन, सारी रात बैठे रहते हैं। वो बैठे रहते हैं, मेरे ख्याल से लूडो खेलते रहते लूडो नहीं खेलते, हाँ। उनके फेफड़ों के अंदर पानी आने लगता है। वो जैसे ही सीधा लेटने की कोशिश करते हैं, उनका सांस फूलता है और खांसी आ जाती है, हैं। अच्छा, और इतनी घबराहट होती है कि वो उठ के बैठ जाते हैं। ये ही तो अलामतें हैं उस पेशेंट मरीज इश्क की, मरीज खांसी की। तो फिर आपकी जिम्मेदारी बनती है, आप अभी उन्हें फ़ोन करें अच्छा। और आप उन्हें बताएं कि देखो, हमने डिस्कशन किया है आपके केस के बारे में, हाँ जी। और डॉक्टर साहब ये बताते हैं कि कहीं उनको खुदा न खास्ता हार्ट फेलियर ना हो। वो जी आप टेलीफोन का कह रहे हैं, उनके घर नलका भी हैंडपंप लगा हुआ है, फोन किधर से मैं कर दूं उनको? इमाम दीन, अब तो हर एक के पास छोटा सेल फोन वो मौजूद है। सर जी, मैं अर्ज कर रहा हूँ, कई अभी भी बेचारे मेरे जैसे हैं जिनके पास फोन नहीं है। मैं कोई फोन कर रहा हूँ ना जी, तो उसको गौर से सुनने की कोशिश करता हूँ, तो अगला मेरी तरफ ऐसी खूंखार निगाहों से देखता है कि मैं मुंह इधर करके तो सीटी बजाने लग पड़ता हूँ। अब देखें, ये तो आप मुंह उधर करके सीटी बजाते हैं, हाँ जी। लेकिन ये जो साहब है ना, हाँ जी, जिस तरह हाँ। आपने कहा कि उनका सांस फूलता है, मैं जाऊंगा तो बताऊंगा। चलिए ठीक है, आपने ये बात बतानी है कि तुम्हारे मरीज का सांस फूलता है, खांसी आती है, भूख खत्म हो गई है, पेट के ऊपर के हिस्से में दर्द हो रहा है, और सूजन आई है।